वेलकम टू आवर अनदर न्यू वीडियो। आज की ट्रेनिंग होगी ड्रिलिंग की फॉर बिगिनर्स, ड्रिलिंग फॉर बिगिनर्स। सो ओके, लेट्स स्टार्ट द वीडियो। सो हम रेडी हो चुके हैं, हमने सॉक्स और शू डाल लिया है। सो तो अब हम जाएंगे अपनी फर्स्ट ड्रिलिंग पे। तो फर्स्ट आपको इनसाइड इनसाइड आई से ट्रेन करना है, जैसे मैं वीडियो में दिखा रहा हूँ, वैसे करिए। अंदर ही आपके दो पाँव के अंदर खेलने आए वो बॉल, फुटबॉल है ना, वो आपके दो पाँव के बीच में खेलते रहना है, जैसे मैं खेल रहा हूँ। And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over. Damn, no closure. Moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders. Like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough. I don't wanna feel the stuff. So next one is, थोड़ा आपको exchange करना है, जैसे आप कैसे खेल रहे थे, थोड़ा आपको दूर दूर जाकर खेलना है। A long distance आपको थोड़ा maintain करना है, long distance. So next one ये है. I got nightmares in my head. I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird. I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear. Sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end is for me. आपको one leg से around खेलना है। जैसे गोल का व्यू रहता है वैसे आपको एक लेग से खेलना है। आपको ले जाना है, बॉल ले जाना है, बॉल लेके आना है, बॉल ले जाना है, बॉल लेके आना है। मैंने फर्स्ट टर्म मेरे राइट लेग से खेला, फिर लेफ्ट लेग से खेल रहा हूँ। जैसे आपको वीडियो में दिख रहा है वो एक ऑफ फॉलो है, आपकी मेरी बात समझ नहीं आ रही तो वीडियो में जैसे समझ आ रहा है वो वीडियो को देख के आप फॉलो कर लो। To make it all worth it, I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping. I got nightmares in my head. I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head. I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature. Fourth tip, आपको football के ऊपर foot रख के करना है, round around पीछे ले जाना है, पीछे ले जाना है, पीछे भी ले जा सकते हो, आजू बाजू भी ले जा सकते हो, पीछे भी ले जाओ और आजू बाजू भी ले जाओ, that's not a problem. आपको ball control में रखने के लिए ये ट्रेन है। ये हो गया टिप फोर। आजकल नई कुछ स्किल्स के लिए प्रैक्टिस कर रहा था, जैसे इसमें से एक पार्टी स्किल, मुझे डर लग गया है कि मेरा फोन गिर जाएगा, फुटबॉल फोन के पीछे से गया था। So, इसके बाद है फोन से रनिंग की, फाइव राउंड जाएंगे हम रनिंग के। जैसे कि वहाँ वो कोने पे एक कोन रखेंगे, यहाँ एक कोन रखेंगे,
कौन रखेंगे वो हम भागेंगे नहीं, रनिंग प्रैक्टिस होगी फुटबॉल के साथ, जैसे कि फुटबॉल लेके हम भागेंगे, फुटबॉल जैसे कि ऐसे गाइस। हम भागेंगे और कोच रख के भागेंगे हम, यहाँ एक कौन यार वहाँ एक कौन, ओके फाइव राउंड्स भागेंगे। सो ओके हम ये शूज से नहीं भागेंगे क्योंकि यहाँ पत्थर और सब है और ये शूज काम नहीं आएंगे, तो हम अपने फुटबॉल के शूज लेके जाएंगे। थ्री या फोर है मुझे नहीं पता, तो हम ये दो ले जाएंगे और हम मैंने बोल दिया है वाइस ओवर में क्या बोल देता हूँ आपको, फाइव राउंड मैक्सिमम फाइव में आपको राउंड करना है अराउंड ड्रिल्स के। Feeling overwhelmed, I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy. Gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping. I got nightmares in my head. I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's inside for me. But let's so humne 5 rounds kar liye hai aur maine abhi observe kiya hai ki mera football phata aaya tha. कहाँ से फटा है, खेलते खेलते ऑब्जर्व किया मैंने, यहाँ से फट गया। इट हर्ट्स, ओके नो प्रॉब्लम, हम इसके बाद नेक्स्ट ट्रिप में जाने वाले। मुझे ये सन देखने के बाद एक अलग ही फील आता है, जैसे कि एक कुए आया था मेरे पास को सा वो, इफ़ यू वॉन्ट टू शाइन लाइक ए सन देन बर्न लाइक इट, जैसे कि अगर मुझे शाइन होना है लाइफ में तो मुझे जलना पड़ेगा, यानी कि हार्ड वर्क करना पड़ेगा। आप अपने आप को मोटिवेट रखो कभी भी, जैसे कि आप अपने आप से लॉयल रहो, दूसरों को दूसरे का ही भाड़ में जाए आपको फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। हमारे फैमिली लोग होंगे, यानी कि नॉट अवर पेरेंट्स, हमारे पेरेंट्स नहीं दूसरे लोग, जैसे कजिन्स तो सब लेंगे और रिश्तेदार सब रहते हैं, बोलते ये क्या पागल कर रहा है, पागल काम कर रहा है, वो जलते हैं आपसे, लेट देम बर्न, उनको जलने दो, आप अपने काम पे फोकस करो, आपको किसी से मतलब नहीं रखना चाहिए, आप अपने आप पे ध्यान दो और आप ग्रो हो जाओ अपने आप, फिर वही बोलेंगे ये मेरा रिश्तेदार है, ये मेरा है, ये पहले स्टार्टिंग में सब लोग बोलेंगे ये पागलपंती कर रहा है, ये पागल है, रहने दो, आप अपने आप से लायल रहो और दूसरों से भी लायल रहो। एक बात, झूठ मत बोलो, क्योंकि झूठ बोलने से आप सोचते रहेंगे इसे कैसे बोलूं, इसे कैसे कवर करना है, उसे कैसे कवर करना है। आप झूठ ना बोलोगे तो आपको टेंशन नहीं होगी और आप अपने करियर पर फोकस कर पाओगे। तो ये सन देखने के बाद मुझे वो ही फील आता है, कोई भी जाए भाड़ में जाए मेरा काम मैं करूँगा, मेरे से होता है हार्ड वर्क, मेरे से जितना होगा वर्क उतना मैं हार्ड वर्क करूँगा। सो दिस इज़ माई मोटिव, ये मेरा मोटिवेशन है आपके लिए, आपके लिए वीडियो बनाओ, मोटिवेशन रहो और अपने आप को मोटिवेट रखो। इट्स ईजी, वीडियो बनाना और एडिट करना है मुश्किल है,
और टाइम निकालना मुश्किल है। और मोटिवेट रहना आपको कितना सिंपल रहेगा, आप वीडियोस देखो, दूसरे मोटिवेशन वीडियोस देखो, मोटिवेशन क्यूज पढ़ो, मोटिवेशन के देखो। जैसे मैं सजेस्ट करता हूँ आप संदीप महेश्वरी की, क्या बोलते हैं, संदीप महेश्वरी की मोटिवेशन स्पीक्स होते हैं, उनके मोटिवेशन स्पीक्स देखो, आप अलग ही दुनिया में चले जाओगे और समझोगे मैं कर पाऊँगा, मैं कर लूँगा। और यही फीलिंग आती है जब भी मैं मोटिवेशन के कोई चीज़ देखूँ और कोई मोटिवेट पर्सन देखूँ। सो यही मेरा मोटिवेशन है, आप मोटिवेट रहो और दूसरों को मोटिवेट करो, अपने आप से लायल रखो और झूठ ना बोलो। सो ओके, सो मैं बीच ट्रेनिंग के बीच में इतना बकवास बक रहा हूँ। सो ओके, अब ड्रिलिंग है। सिक्स टिप, आपको ड्रिलिंग स्टार्ट करना है, दूर दूर रख के आप श्योर हो जाओ कि आप कंफर्टेबल ही है वो फुटबॉल ले जाने में से, वो दो कोन के बीच में से। इसलिए आपको दूर रख के प्रैक्टिस करेंगे, आप 3 या 4 मंथ में स्पीड अप हो जाएगा। यानी कि थोड़े लोग को 1 ईयर में भी स्पीड अप हो जाएगा, थोड़े लोग बहुत ज्यादा कॉन्सेंट्रेशन करते हैं उसको 1 मंथ में। मैक्सिमम लोग एवरेज लोगों को 3 या 4 मंथ में Like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough. I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got night. हमने हमको ऐसे ही प्रैक्टिस करना है, बिगनिंग में दूर दूर रख के फिर पास पास रख के ऐसे ही प्रैक्टिस करना है। वीडियो लॉन्ग हो जाएगी इसके, ऐसे थोड़ी थोड़ी रख रहा हूँ मैं क्लिप्स। सो ओके, लास्ट बट नॉट लीस्ट, आपको वॉल से प्रैक्टिस करना है। ये मैंने टाइम स्लैप में देखे बिना ट्रेनिंग हो चुकी है और हम बात करेंगे इसके ऊपर। जैसे पेरेंट्स और टीचर्स का फोर्स रहता है कि पढ़ाई करो। पढ़ाई करने से तुम ये हो जाओगे, वो हो जाओगे, तुम ये कर लोगे, वो कर लेंगे। हमारे टीचर्स वही बोलेंगे, पेरेंट्स और लोग हमारे को सपोर्ट करते हैं, जैसे मुझे सपोर्ट कर रहे हैं, खेलो भी पढ़ाई भी करो। सो मैं यही बोलना चाहता हूँ कि आप पढ़ाई भी करो और खेलो भी, जैसे टाइम थोड़ा पढ़ाई के लिए भी रखो और इसके ऊपर भी रखो, स्पोर्ट्स के ऊपर। जैसे मैं फुटबॉल के लिए थोड़ा टाइम निकालता हूँ, वीडियो बनाने के लिए थोड़ा टाइम निकालता हूँ, और वीडियो एडिट करने के लिए ना फुटबॉल की वीडियो से भी ज़्यादा टाइम लगता है। कि मेरा एक व्लॉग चैनल है, उसमें व्लॉग बनाया मैंने, मैक्सिमम मुझे 2 आवर्स लगे एडिट करने के लिए, वो वीडियो क्लिप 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 थी। सो आपको वो व्लॉग का चैनल भी आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वो वीडियो व्लॉग चैनल भी देखो और सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो। सो आपको पसंद आया तो देखो, वरना मत देखो। सो मैं एक वीडियो बनाऊंगा जिसके ऊपर कि स्टडीज़ का टाइमिंग कितना निकालना है और फुटबॉल के लिए, स्पोर्ट्स के लिए, दूसरे स्पोर्ट्स के लिए आपको टाइम कैसे निकालना है। मैं स्पोर्ट्स फुटबॉल की में इंटरेस्ट हूँ तो मैं फुटबॉल का बोलूँगा, अदर स्पोर्ट्स का तो मुझे नहीं पता। मुझे अदर स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट थे, जैसे बास्केटबॉल, क्रिकेट पसंद है, यानी खेलना नहीं आता। सो ऐसे ही एक बेसिकली एक वीडियो बना दूँगा मैं कब से कब तक स्पोर्ट्स का ट्रेनिंग रखूँगा और कब से कब तक मैं पढ़ूँगा, क्योंकि नेक्स्ट 2 मंथ्स में शायद 2 या 3 वीडियो आएंगे, क्योंकि मेरे बोर्ड्स आने वाले हैं, यानी कि पब्लिक आ रहे हैं, मेरे पब्लिक एग्ज़ाम आ रहे हैं 10th में, 4 या 5 मंथ्स में, अब तक डिसाइड नहीं हुआ है। क्वेश्चन पेपर बहुत टफ होने वाला है, सब लोग बोल रहे हैं, और मेरी बहुत फट गई है। सो हम अब से रिवीजन पे और इसमें कॉन्सेंट्रेशन करेंगे, क्या इस पे नहीं आएगी तो व्लॉग चैनल पे व्लॉग का वीडियो आ जाएगा, उसमें भी आ जाएंगे वीडियोस, व्लॉग के चैनल को भी आप देखिए। सो ओके, अनटिल दैट टेक केयर एंड बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सो ओके, बाय।